दोस्तों ये एक उलझा हुआ क्यूब है, आप लोग देख लीजिए, एल्गोरिदम भी कहता है इनको, ठीक है। तो देखिए एक क्यूब मिलाते कैसे, मतलब क्यूब मिलाने का जो फॉर्मूला आप लोग ध्यान से देखिए, देखिए बस कुछ ही सेकंड में एक क्यूब मिल जाएगा। देख लीजिए कैसे घुमाता है, कैसे क्या करता है, आप लोग देख लीजिए, ध्यान से देखिए वीडियो को। अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। क्यूब मिलाने के जितना भी फॉर्मूला होता है, जितना भी क्यूब, जितना तरह क्यूब होता है, सबको फॉर्मूला मिल जाएगा इस वीडियो पे। देखिए बस 30 सेकंड में क्यूब मिल गया। घुमा के देख लीजिए, देख लीजिए, फिर से दिखाता हूँ मिलाते कैसे, बाएं तरफ दाएं तरफ, ध्यान से देखिए। अगर आपके क्यूब पे ऐसा सिचुएशन अगर हो तो उनका जो फॉर्मूला आर यू वो देख लीजिए, देखिए और ए मिल गया। देखिए मैं इसे स्लो मोशन में करके दिखाता हूँ, ठीक है, आप लोग देख लीजिए स्लो मोशन में। देखिए ऐसे देखिए, देखिए देखिए उलझ गया। और इसे मिलाता कैसे देख लीजिए, देखिए मिल गया। दोस्तों ये देखिए एक नया सिस्टम मैं दिखाता हूँ। देखिए अगर आपका एल्गोरिदम पे, आपका क्यूब पे ऐसा सिचुएशन हो तो इसे मिलाता कैसे देख लीजिए। फॉर्मूला आर यू, ठीक है, देख लीजिए। आप लोग ध्यान से देखिए, सीख जाएंगे। अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। क्यूब मिलाने के पूरा टिप्स एंड ट्रिक्स आपको मिल जाएगा। हाउ टू सॉल्व एल्गोरिदम, हाउ टू सॉल्व क्यूब, देख लीजिए, ध्यान से देखिए, मिल गया। और देखिए फिर इसे उलझाता हूँ, मान लीजिए उलझाता हूँ, देख लीजिए, पूरा स्पीड से करता हूँ, देख लीजिए, मिल गया। देखिए फिर से एक नया टिप्स दिखाता हूँ, देखिए नया टिप्स देख लीजिए। दोस्तों ये हो गया तीसरा टिप्स। अगर आपका क्यूब पे ऐसा अगर सिचुएशन हो, देखिए मिलाता कैसे, देख लीजिए, आर यू फॉर्मूला, देखिए बस मिल गया। इसे मैं स्लो मोशन पे दिखाता हूँ, देखिए आप लोग ठीक से सीख जाएंगे। देखिए स्लो मोशन पे देखिए, ध्यान से देखिए, आप लोग सीख जाएंगे। अगर इस तरह नया वीडियो पाना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए। क्यूब का जितना भी क्यूब होता है, वॉल पे जितना तरह क्यूब होता है ना, क्यूब मिलाने के पूरा फॉर्मूला आपको मिल जाएगा। देखिए मिल गया, घुमा के देख लीजिए बस। दोस्तों ये एक चौथा फॉर्मूला दिखाता हूँ। देखिए अगर आपका क्यूब पे, देखिए पहले उलझाता हूँ, ठीक है, देख लीजिए, मैं पहले उलझाता हूँ क्यूब को। देखिए एक क्यूब उलझ गया। अगर आपके क्यूब पे ऐसा सिचुएशन हो तो आप मिलाएंगे कैसे, देख लीजिए। देखिए बस सिंपल टिक्स है, ध्यान से देखिए, देखिए ध्यान से देखिए, आप लोग सीख जाएंगे। बस एक ही सिस्टम पे, कोना पे जो बोताम होता है वो आप लोग ध्यान से देखिए, उंगली को देखिए, बस एक ही सिस्टम पे मिलाता है, देख लीजिए। बहुत ही इजी है ये टिप्स। फॉर्मूला देख लीजिए, ध्यान से देखिए, थोड़ा सा मैं नज़दीक लाता हूँ, देखिए बस। दोस्तों आप लोग देखते रहिए, ठीक है, कैसे मिल गया, देखिए ध्यान से देखिए, ध्यान से देखिए, ध्यान से देखते देखिए, मिल गया। आप इस बार दिखाऊंगा
5 नंबर टिप्स। दोस्तों अगर आपका क्यूब पे ऐसा सिचुएशन हो तो मिलाते कैसे देख लीजिए, ध्यान से देखिए, सीख जाएंगे। ध्यान से देखिए, देखिए मिल गया, घुमा के देख लीजिए, मिल गया। 7वां टिप्स सिखाऊंगा, 7 नंबर टिप्स, ध्यान से देखिए। दोस्तों अगर आपका क्यूब पे ऐसा सिचुएशन हो तो मिलाते कैसे देख लीजिए, ध्यान से देखिए, देख लीजिए, घुमा के देख लीजिए, ठीक है। फिर से एक नया एक सिस्टम दिखाता हूँ, आप लोग ध्यान से देखिए। दोस्तों अगर आपका क्यूब पे ऐसा सिचुएशन हो तो मिलाता कैसे देख लीजिए, आप लोग ध्यान से देखिए, ध्यान से देखते रहिए, आप लोग सीख जाएंगे। देखिए हाउ टू सोल्व क्यूब, देखिए देख लीजिए। इस बार एक नया टिप सिखाऊंगा, देख लीजिए, फटाफट मिलाता कैसे, फिर से देख लीजिए, देखिए मिल गया। अगर आपका क्यूब पे ऐसा सिचुएशन हो तो मिलाते कैसे देख लीजिए, फिर से उनका उंगली देखिए और हाथ देखिए, देखिए हो गया। एक नया टिप्स सिखाऊंगा, देखिए इस बार। दोस्तों अगर आपका क्यूब पे ऐसा सिचुएशन हो तो मिलाता कैसे देख लीजिए, फटाफट देख लीजिए, बहुत ही इजी टिप्स एंड ट्रिक्स है क्यूब मिलाने का। देखिए देखिए, उनका हाथों को देखिए, उंगली को देखिए। हाउ टू सोल्व क्यूब, एल्गोरिदम भी कहता है इनको, देख लीजिए, ध्यान से देखिए, घुमा के देख लीजिए, देखिए उनका हाथों को देखिए, उंगली को देखिए, और किस तरफ घुमाता है वो देख लीजिए, देखिए। अगर आपका क्यूब पे ऐसा सिचुएशन हो तो मिलाते कैसे देख लीजिए, देखिए मिल गया। एक अच्छा टिप्स एंड ट्रिक्स सिखाता हूँ इस बार, बहुत आप लोगों को काम में आएगा। देखिए दोस्तों अगर क्यूब पे ऐसा सिचुएशन हो तो मिलाते कैसे देख लीजिए, ये भी टिप्स। उनका उंगली को देखिए, हाथों को देखिए, देखिए किस तरफ घुमाता है, कैसे क्या करता है, ध्यान से देखिए, देखिए ध्यान से देखिए, आप लोग भी सीख जाएंगे किस तरफ घुमाता है, कैसे घुमाता है। RUR ये फॉर्मूला आप लोग देख लीजिए, देखिए ध्यान से देखते रहिए, आप लोग सीख जाएंगे, जल्दी ही सीख जाएंगे क्यूब मिलाने के टिप्स एंड ट्रिक्स। ये जो फॉर्मूला है ना, बहुत ही काम का फॉर्मूला है, देख लीजिए, आप लोग देखते रहिए क्यूब मिलाता कैसे, ध्यान से देखिए, देखिए मिल गया। थोड़ा सा घुमा के दिखा दीजिए, फिर से देखिए। क्यूब में थोड़ा सा दिक्कत है, उसमें पाउडर देना पड़ता है तो क्यूब ज़्यादा अच्छा चलता है। देखिए ध्यान से देखिए, आप लोग देखते रहिए, आप लोग क्यूब मिलाने के टिप्स एंड ट्रिक्स। दोस्तों एक लास्ट, आप लोग ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। एक लास्ट टिप्स दिखाता हूँ जो आप लोगों का बहुत ही मज़ेदार टिप्स है, मज़ा लगेगा आप लोगों का। दोस्तों देखिए आज तो 8 फार्मूला आप लोगों को मैंने बोल दिया, ठीक है। फार्मूला तो बहुत फार्मूला है मेरे पास, तो अगर और भी अगर फार्मूला दिखाऊंगा इस वीडियो पे तो वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा, तो इसलिए आज इस वीडियो पे इतना फार्मूला नहीं दिखाऊंगा। अगर ज़्यादा फार्मूला दिखाऊंगा एक ही दिन पे तो आप लोग भी सीख नहीं पाएंगे। आप लोग एक एक दो दो फार्मूला देखिए और उसके बाद घर पे प्रैक्टिस कीजिए, आप लोग भी सीख जाएंगे। और अगर एक ही दिन पे सब फार्मूला दिखा दूंगा तो आप लोग सीख नहीं पाएंगे, इसलिए एक ही दिन पे इतना फार्मूला नहीं दिखाऊंगा। अगर आप क्यूब मिलाना चाहते हो या सीखना चाहते हो तो ज़रूर कमेंट कर दीजिए। आप जैसे कमेंट करेंगे मैं ऐसे ही वीडियो बना दूंगा। अगर नहीं है तो चैनल पे सब्सक्राइब कर दीजिए। क्यूब मिलाने का जितना टिप्स एंड ट्रिक्स होता है
वो आपको मिल जाएगा। तब तक आप सुस्त रहिए, सुरक्षित रहिए। और जितना भी स्टूडेंट है आप लोग स्टडी भी जारी रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।